हेवी में गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हैं जिसका पार्ट 2 यही है। आप जान लो इसका पार्ट क्या क्या लगा है। i7 में 14 जनरेशन F सीरीज वाला 32 GB का रैम, 1 TB का SSD, Z सीरीज में मदरबोर्ड Z790। अब एक लिक्विड कूलर लगा रहे 360 mm वाला, अब जिसमें सारा पार्ट पुर्जे लगा रहे हो। कैबिनेट का मॉडल है एंटी स्पॉट डिजिटल C3 जिसमें डिस्प्ले भी देता है, आगे में अपने हिसाब से कुछ भी सेट कर सकते हो। उसमें पहले से एनिमेशन देता है और यही चीज इसमें यूनिक है और इसको खास बनाता है। और अच्छा परफॉर्मेंस के लिए RTX 5060 इसमें लगाए हैं और ऐसा पीसी बिल्ड करने से पावर प्लस परफॉर्मेंस लुक के साथ उभर के आ रहा है। और इस सेटअप में एक 27 इंच का 2K स्क्रीन, कीबोर्ड, माउस बोले तो पूरा सेटअप है। और इसका एग्जैक्ट प्राइस जानने के लिए कमेंट करना पड़ेगा। और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ठोक के आगे निकलना। खत्म।